मुखौटा पहने एक हत्यारा भारी लेजर तोप लेकर 2 स्कूली बच्चों की हत्या की योजना बना रहा था। जैसे ही वो दरवाजा तोड़ने ही वाला था, तभी अचानक छत पर लगा अलार्म बज उठा। हालांकि स्कूली बच्चों ने इसे ज्यादा गंभीरता से नहीं लिया, लेकिन जैसे ही हत्यारे ने एक ही वार में स्टील का दरवाजा तोड़ डाला, वे दोनों तुरंत चेहरा पहचानने वाली तकनीक को चालू कर पहले से तैयार की गई एक आपातकालीन सुरंग में घुस गए। हालांकि वो सुरंग उन्हें कुछ देर के लिए सुरक्षित रख सकी, पर चालाक हत्यारे ने थोड़ी देर की छानबीन के बाद छुपी हुई सुरंग को ढूंढ निकाला। लेकिन जैसे ही वो उसमें घुसने की कोशिश करने लगा, एक छिपे हुए यंत्र ने उसे जोरदार तरीके से सैकड़ों मीटर दूर उड़ा दिया। इससे हत्यारा बुरी तरह बौखला गया। उसने तुरंत लेजर तोप का इस्तेमाल कर उस इकलौती सुरंग को ही उड़ा डाला।